रामगंगा नदी का विकराल रूप देखिए। ये रामगंगा नदी है, इसका विकराल रूप देखिए आप। यहाँ रोड ब्लॉक हुई है, पूरी सड़क ब्लॉक है, पूरा ही सड़क आ गया है नीचे। हो रहा है रिस्की और इसके पूरी रोड। ये रामगंगा नदी का विकराल रूप देखिए। रामगंगा नदी का विकराल रूप है। ये जो सड़क है थल मुआनी पिथौरागढ़ सड़क है, पूरा रोड पूरा पहाड़ आया है।